नमस्कार दोस्तों, रामकला दोस्तों, प्रताप का फिटनेस में आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप लोगों को भी अचानक से जैसे खांसी, सर्दी, जुखाम, बुखार या हरारत शरीर में या शरीर में दर्द ऐसी शिकायत है तो आपके लिए वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। वरना क्या है, आप लंबे समय तक बीमार रह सकते हैं। लंबे समय तक आपको खांसी नहीं छोड़ेगी, लंबे समय तक आपको बुखार नहीं छोड़ेगा, हरारत, सर्दी, कफ, ये दिक्कत देखने को मिलेगा। ऐसा भी देखने को मिलेगा कि आपके शरीर के अंदर जैसे ताकत ख़त्म हो गई हो, दम ही नहीं रह गया हो। आप जो भी खा रहे हैं आपके शरीर में समझ में ही नहीं आ रहा है, भूख नहीं लग रही है, तमाम तरीके से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और रेगुलर या लगातार खांसी, सर्दी, जुखाम, बुखार अचानक से आ गया और ठीक ही नहीं हो रहा है, तो उसके लिए अगर ऐसा समस्या दिक्कत है तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये वीडियो आपको काफ़ी हद तक स्वस्थ कर सकता है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऐसा वीडियो देखना पसंद करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर हम बात करते हैं, जैसे कि ऐसा देखने को मिल रहा है, मौसम ऐसा चल रहा है कि अचानक से हम बीमार पड़ जा रहे हैं। अचानक से हमारा सर्दी हो गया, जुखाम, बुखार, खांसी, कफ, पूरे शरीर में दर्द, खाना अच्छा नहीं लग रहा है। तो ऐसे में देखने को मिल रहा है कि दवा भी ले रहे हैं, दवा खा भी रहे हैं, फिर भी वो हमें आराम नहीं हो रहा है और लंबे समय से बीमार चले जा रहे हैं। तो आपको ये गलती नहीं करना है। वो गलती क्या है, जैसे अगर ऐसे आपको समस्या दिक्कत है तो आप अगर कोई भी नशा कर रहे हैं, तंबाकू, गुटखा, सुर्ती, बीड़ी, सिगरेट, दारू वगैरह, स्टॉप, रुक जाना है, बिल्कुल नहीं करना। अगर आप तंबाकू खा रहे हैं तो जो भी आप खाएंगे, कोई आपको जो दवा है, देखने को मिला है ऐसे कि आप तंबाकू खा रहे हैं, आप जो है सर्दी, जुखाम, बुखार, हरारत, कफ, खांसी की दवा खा रहे हैं और दवा खाने के बाद आप सुर्ती रगड़ के खा लिए, तो होगा क्या, जो आपकी दवा है, दवा के असर को ये सुर्ती जो है ख़त्म कर देगी। वो दवा की असर आपके शरीर में नहीं लगेगा। एक बार दवा खाओ, एक बार सुर्ती खाओ, दवा खाया ना खाया ये बरोबर कर देगा। उसके अंदर इतना केमिकल है, इतना हो कि आपके इम्यूनिटी पावर को कमज़ोर करेगा, आप ठीक नहीं होंगे। गुटखा हो गया, इसके अंदर इतने केमिकल डाले गए हैं कि आपके स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा हानिकारक है। तो अगर कुल मिला के सीधा साधारण मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आपकी अचानक से तबीयत ख़राब हो गई, अचानक से सर्दी, जुखाम, बुखार, कफ, हरारत, शरीर में दर्द है, तो आपको चाहिए कि कोई भी नशा बिल्कुल नहीं करना है। कोई भी हो गया, सुर्ती, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, दारू वगैरह कुछ भी नहीं करना है। अगर आप सुर्ती भी खा रहे हैं तो भी आप लंबे समय तक बीमार रहेंगे, ठीक नहीं होंगे। अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है, आप लंबे समय से खांसी, सर्दी, जुखाम, बुखार से ग्रसित हैं और रगड़ कर खा रहे हैं सुर्ती या गुटखा खा रहे हैं, तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल बंद कर देना है। ऐसा नहीं कि कम कर देना है, बिल्कुल बंद कर देना है, एकदम स्टॉप कर देना है, बिल्कुल खाना ही नहीं है। एक दिन आप छोड़ देंगे, दूसरे दिन से आपको स्वास्थ्य में सुधार आएगा, दूसरे दिन से आपका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा। तो आपको क्या दिक्कत समस्या है नीचे कमेंट ज़रूर करें। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। थैंक दोस्तों।